चलो स्टार्ट। वेटिंग फॉर एचएसबी। मजा आ गया मजा। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि आप देख सकें हमारे नए नए वीडियोस। हेलो गाइस, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त सनी सुपरडूड, और आज मैं फिर आ गया हूं आपके पास एक नया वीडियो लेके, एक नई बाइक लेके। जैसे कि टाइटल थंबनेल देखकर आप समझ चुके होंगे कि आज मैं आपको क्या दिखाने वाला हूं। जी हाँ, एचएसबी ऑफिशियल। आपने काफ़ी सारी वीडियोस उनकी यूट्यूब पे देखी होगी। ऑलमोस्ट 9 लाख समथिंग उनके सब्सक्राइबर्स हैं। सो आज वो अपने बाइक की न्यू बाइक की डिलीवरी ले रहे हैं अपने जगदम्बा सुपर बाइक्स के स्टोर से। तो बाइक कौन से होने वाली है हम आपको नीचे वीडियो में भी दिखाएंगे, साथ ही साथ वीडियो में बाइक के पूरे सिनेमैटिक शॉट्स दिखाएंगे। तो बाइक वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड रेड बटन पर क्लिक करके एंड नीचे कमेंट करके बताएंगे हमारा नेक्स्ट वीडियो में आपको क्या दिखाना चाहते हैं, हम क्या देखना चाहते हैं। सो वो बाइक का वीडियो में भी हम आपके लिए लेकर आएंगे। साथ ही साथ आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक यहाँ पे स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि अपडेट मैं इंस्टा पे डालता रहता हूँ। जो वीडियोस यूट्यूब पे आती है उससे पहले मैं इंस्टा पे रिवील कर देता हूँ कि नेक्स्ट बाइक कौन से आने वाली है, नेक्स्ट वीडियो कौन से होने वाला है। तो मिलते हैं वीडियो के एंड में एचएसबी भाई के साथ, और रिवील करेंगे कि कौन से बाइक वो ले रहे हैं। अभी तो टाइटल थंबनेल देख के समझ चुके होंगे, बट हमने अभी तक बताया नहीं है। तो वीडियो का एंड में मिलते हैं एक बार फिर से सिनेमैटिक शॉट से बाद एचएसबी भाई के साथ। बाय बाय।
भाई बाइक तो मैं इसीलिए तो एक्साइटेड रखा होगा, 3 दिन से शोर मचा रहा हूँ बाइक बंद से बताना। अब रिबन खुलेगा तो तुम आप ही देख लेना। भाई बाइक अभी रिवील होने वाली है, फिर देख लेना। पाजी इंट से ज्यादा कौन सी बाइक है? भाई नेकी बाइक है, मैं इतना बता दूंगा। चलो मैं कहीं नहीं जा रहा भाई, थोड़ा पीछे हो गया भाई, थोड़ा पीछे हो गया भाई। इस बाइक धन्यवाद के 2 बजे आया हुआ, मैंने दर्द नहीं कर रहा, वो स्वागत कर रहा है। ये अरे पीछे अगर आप चाहते हो एंट्री हो, हेलो स्पेशल थैंक यू। ये जो से हमारे ऑनर, हमारे जो कि वाइल्ड विंग राइडर्स के जो ग्रुप के ऑनर हैं, इनके मैं ग्रुप में राइड करता हूँ। इन्होंने मुझे बता देंगे क्योंकि पाजी की सारी बाइक सिटी से लेते हैं। 41 को मैं रात को फाइनल करके गया, कहते बाइक कब लोगे? मैं कहा भाई मैं तो कल बाइक ले जाऊँगा। तो कहते भैया नहीं, आपके लिए कुछ स्पेशल डिलीवरी होगी। तो मैंने कहा भैया जरूर है। सो गाइस एक बार फिर अपने बड़े भाई दिलप्रीत भाई, क्या हाल है भाई? बहुत बढ़िया। सो भाई अपग्रेड करते रहते हो बाइक भाजी बाइक्स, और आप देखते भी रहते हो इनके चैनल पे। साथ ही साथ आज बहुत टाइम बाद मिले भाजी। बिल्कुल भाई पहले हमारा सब्सक्राइब कर रखा भाई, पहले भाजी के चैनल को सब्सक्राइब करें, वाइल्ड विंग राइडर्स। भाई का अपना ग्रुप भी है वाइल्ड विंग राइडर्स के नाम से, तो आप बाइक को ज्वाइन कर सकते हैं। और आपके पास 600+ सीसी की बाइक्स है, सुपर बाइक्स है, तो आप भैया को ज्वाइन कर सकते हैं हमको, और हमको वहीं पे मिल जाएंगे इंस्टाग्राम पर। इंस्टाग्राम लिंक में भैया का शेयर कर दूंगा। साथ ही साथ उससे नीचे के बाइक पे वाले भी ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन नहीं कर सकते, पर वो दूसरा ग्रुप है हमारे आसिफ भाई का। अच्छा, वो भी ऑलमोस्ट बहुत बार हमारे साथ राइड करते हैं। अच्छा। सो गाइस अब आपको ऐसे भाई से मिलवाने वाले हूँ जिनसे फर्स्ट टाइम मिल रहे हैं हम भी। क्या है लकी भाई? ऊपर करना पड़ रहा है भाई को पकड़ मैं पकड़ लेता हूँ, कोई बात नहीं, अब ट्रिप में नहीं आ रहे। ठीक है, इधर लाइट आ रही है, थोड़ा इधर आ जाते हैं। क्या है लकी भाई? बढ़िया बढ़िया। आप भाई देखो मैं आपका झूठ नहीं बोलूँगा, सच सच बताऊँगा। आपका फर्स्ट ब्लॉग देखा था जब आपकी सुपर बाइक की डिलीवरी थी। बताओ हाँ,
2021 की 3rd जनरेशन की। उसके बाद तो 3 बाइक ले हाँ, उसके बाद मैंने 2-3 ब्लॉग और देखे थे। उनका नाम है लक्की फैसला भाई के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आती रहे आपको सारी वीडियोस की। तो मिलते हैं दोबारा किसी और वीडियो में। बाय बाय। सो गाइस, पहचाना दक्ष शर्मा ऑफिशियल। तो ये हमारे को जहाँ जहाँ भी जाते हैं सनी भाई मिल ही जाते हैं, कहीं ना कहीं धर ही लेते हैं भाई देखो, आपके व्यूअर्स को ही पता और हमारे व्यूअर्स को पता ही है हम कहाँ मिलते हैं। ये भी तो शोर अपना जगदम्बा सुपर बाइक्स पे कभी भी कहीं भी मिल जाते हैं। तो भाई अभी तक अपने लोगों को बताएंगे कि इतनी भीड़ क्यों हो रही है, इतनी भीड़ आ सब भाई इसलिए हो रही है इतनी भीड़ क्योंकि सैंडविच बट रहे हैं। तो ये सारी भीड़ सैंडविच के लिए सारे आए हैं सैंडविच करने को, ऐसे आ रहे हैं ना एक करके सैंडविच। तो इसलिए सारी भीड़ सैंडविच की है और कोई बात नहीं। ये मेरे हैं, मैंने शेयर किया है। ये भाई हमारे टैटू वाले भाई हैं, इनका भी चैनल है अल्ट्रा एक्सट्रीम टैटू। अल्ट्रा एक्सट्रीम वाले बंदे और ये एक्सट्रीम वाले शॉट ले रहे हैं भाई। अल्ट्रा एक्सट्रीम टर्बो एक्सट्रीम को देख कर भाई। मैं उसे नहीं इस टॉपिक पे बात करेंगे, मैं उसे जानते ही नहीं जानते ही। तो गाइस एक बार फिर मिल चुके हैं दीपक भाई से। क्या नाम दीपक भाई? बहुत बढ़िया भाई, फर्स्ट क्लास। आप सुनाओ। बढ़िया भाई, बड़े दिनों के बाद दिखे यार भाई। बड़े दिनों बाद काम में टाइम नहीं मिल रहा, आपको पता हमारा काम यूट्यूब पे तो डिपेंड रह नहीं सकते हैं। सो भाई के 2000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। थैंक यू सो भाई मच भाई आपके प्यार का। और चैनल को एक बार देखिए जरूर, और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिए। भाई बंदे कमेंट करता है कि डीसी भाई का मीटअप कब आएगा। डीसी भाई का जरूर आएगा, जल्द आएगा। जल्द आएगा भाई। जल्दी से जल्दी भाई के 10,000 सब्सक्राइबर करवाओ ताकि भाई मीटअप रखें और इससे भी ज़्यादा ग्रैंड मीटअप रखेंगे। बिल्कुल कहने वाली बात ही नहीं है भाई। और अभी भाई ना हमें एक सरप्राइज खोल देते हैं। भाई अपग्रेड करने वाले हैं और टूरिंग बाइक लेंगे और आप गैस करते रहो कौन सी बाइक लेने वाले। अभी टाइम है उसका। हाँ अभी टाइम है, अभी टाइम है। नीचे कमेंट करके गैस करो कि पहले निंजा का भूत उतर जाए उसके बाद लेंगे। निंजा का बहुत इतनी जल्दी नहीं उतरता भाई। नहीं देखो अभी टाइम है, लेकिन हाँ आएगी जरूर, अपग्रेड जरूर होगा। तो भाई जो भी बाइक अपग्रेड करेंगे ना भाई हमारे चैनल पे ज़रूर आएगी, ज़रूर दिखाएंगे वो बाइक। तो भाई को भी चैनल सब्सक्राइब करें, पंजाबी भैया का चैनल है। थैंक यू सो मच। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, रेड बटन पे क्लिक करके साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करें ताकि हमारी डेली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले एंड सबसे जल्दी। सो मैंने आपको पाजी से मिला है, पाजी की बाइक दिखाई एंड पूरा मीटअप दिखाया एंड बाइक कौन सी ली है उन्होंने, कौन सी बाइक न्यू परचेज करी है वो भी आपको दिखाई, साथ ही साथ अपने कुछ भाइयों से भी मिलाया। सो हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट कौन सी बाइक का वीडियो या किस टॉपिक पर वीडियो आप देखना चाहते हैं, हम वो वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। एंड अगर आपने हमारे चैनल पर नए आए तो चैनल को रेड बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें एंड बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करें ताकि हमारी डेली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले एंड सबसे जल्दी। तो मिलते हैं ऐसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे होम, राइड हार्ड, राइड सेफ। थैंक यू, बाय बाय।